फ्यू वीक्स पहले मुझे यहाँ पर इंस्टाग्राम में एक अननोन बंदे का डीएम आया था जिनकी ये डिमांड थी कि उन्होंने 200K में एक पूरा सेटअप बिल्ड करना है। तो उन अननोन आदमी का नाम भाई सलाल था। तो सलाल भाई ने अपनी तरफ से तकरीबन तमाम इंफॉर्मेशन कलेक्ट की हुई थी कि उन्हें कौन से स्पेसिफिकेशंस की तरफ जाना है। देन उन्होंने मुझसे सिंपली ये पूछा कि मैं इसमें क्या मॉडिफिकेशन या क्या एडिशन कर सकता हूँ, या कोई चीज़ अगर महंगी है तो आप मुझे यहाँ बता दें ताकि मैं उसको रिप्लेस कर लूँ। एंड बिलीव मी और नॉट, भाई ने तकरीबन तमाम ही स्पेसिफिकेशंस बिल्कुल वीआईपी वाले यूज किए हुए थे। तो मुझे तो कोई शिकायत नहीं थी। 99.9% मेहनत भाई की थी, सिर्फ 0.1 मेहनत मेरी थी। तो मैंने इनसे डिमांड भी किया कि भाई अगर आप पीसी बिल्ड कर लेंगे तो काइंडली इन्फॉर्मेशन मेरे साथ भी शेयर कर लेना ताकि मैं लोगों को मोटिवेट कर सकूं जिन्होंने इस स्पेक्स में पीसी बिल्ड करना है तो उनको कौन से स्पेसिफिकेशंस मिल सकते हैं। अगर तो आपका बजट तकरीबन 200K है यानी कि 2 लाख रुपए, और आप चाहते हैं एक पीसी बिल्ड जो कि पूरा सेटअप हो, तो आप इस वीडियो को कंसीडर कर सकते हैं। मैं ये नहीं कहता कि डेफिनेटली आपने यही पीसी बाय करना है, आप ऑब्वियसली यहाँ पर इसको एज अ गेस्ट के तौर पर यूज कर सकते हैं। तो टाइम वेस्ट नहीं करता, सीधा आता हूँ यहाँ पर स्पेसिफिकेशंस में। सबसे पहले जो हमारे पास यहाँ पर चीज है वो ऑब्वियसली प्रोसेसर है। प्रोसेसर जो यहाँ पर यूज किया है वो i3-12100F है जो कि बॉक्स पैक प्रोसेसर है। अब अगर देखा जाए तो यहाँ पर भाई राइजन का प्रोसेसर भी यूज कर सकते थे, लेकिन इनका सिर्फ ये कहना था कि मैंने जाना तो सिर्फ इंटेल कोर सीरीज में ही है, और अगर मैं भी इनकी जगह होता तो डेफिनेटली मैं भी इंटेल कोर सीरीज की तरफ ही जाता, क्योंकि राइजन की जो सीरीज है वो गेमिंग में आपको अच्छी परफॉर्मेंस दे सकती है। लेकिन जब हम अदर टास्क की बात करें तो ज्यादातर चीजों में आपको इंटेल की कोर सीरीज ही अच्छी परफॉर्मेंस देती है। ये मेरा नहीं कहना भाई, तकरीबन तमाम लोगों का ही कहना है। और प्रोसेसर जो यहाँ पर है वो बॉक्स पैक है। जितनी भी चीजें यहाँ बताऊंगा वो सारी की सारी बॉक्स पैक होने वाली हैं, तो जो चीज यहाँ पर यूज होगी वो मैं मेंशन कर दूंगा। प्राइस की बात करें तो उनको ये प्रोसेसर 30,500 का मिला है, जो कि मेरे नजदीक यार बिल्कुल ठीक प्राइस में इनको प्रोसेसर मिला है। नेक्स्ट चीज जो यहाँ पर हमारे पास आती है वो ऑब्वियसली मदरबोर्ड है, जिसके साथ हम इस प्रोसेसर को पेयर करेंगे। Gigabyte S610MH DDR4 मदरबोर्ड इन्होंने बाय किया है, जो कि मेरे नजदीक इनको इस प्राइस टैग में काफी अच्छा मिला है। मदरबोर्ड इनको तकरीबन 24,000 रुपए का मिला है। एंड अगर आप ऑनलाइन भी सर्च करेंगे तो यही मदरबोर्ड आपको रिकमेंड होता है इंटेल की 12 जन को सपोर्ट करने के लिए। नेक्स्ट चीज यहाँ पर रैम है। रैम जो इन्होंने यूज करी है वो कोसायर की वेंजेंस प्रो RGB 16GB रैम यूज करी है, जो कि 3200 मेगाहर्ट्ज की है। एंड अगर यहाँ पर इसकी प्राइस की बात करें तो इनको 16,500 में रैम मिली है टोटल। अब यहाँ पर जो नेक्स्ट हमारे पास चीज है वो ऑब्वियसली SSD है। SSD जो इन्होंने यहाँ पर यूज करी है वो NVMe है। ये बेसिकली एक टाइप होती है SSD की। तो ये लेक्सर की तरफ से NM620 512GB यूज करी है इन्होंने। और प्राइस की जो बात करें तो ये इनको तकरीबन 10,000 रुपए की कॉस्ट करी है, जो कि मेरे नजदीक स्टिल अ डिसेंट प्राइस। नेक्स्ट चीज जो हमारे पास यहाँ पर है वो हार्ड ड्राइव है। हार्ड ड्राइव इन्होंने Seagate की 500GB यूज की है, जो कि यूज्ड है। प्राइस की बात करें तो इनको 2500 रुपए की ये हार्ड ड्राइव पड़ी है। पावर सप्लाई यहाँ पर कोसायर की तरफ से CV650 वॉट यूज की है, जो कि इनको कॉस्ट करे तकरीबन 15,000 रुपए में, जो कि मेरे नजदीक बिल्कुल डिसेंट प्राइस है। अब नेक्स्ट जो चीज यहाँ पर हमारे पास आती है वो ऑब्वियसली केस है। केस के बिना ये पीसी बिल्कुल केस के बगैर पीसी बिल्कुल नामुमकिन है, और अगर इतने बजट में कोई अच्छा केस नहीं यूज किया तो क्या फायदा। ठीक है, समझ गया। केस यहाँ पर यूज किया इन्होंने थंडरस्कार, जो कि 3 फैंस के साथ है, और फैन मिलाकर इनको प्राइस केस की 13,000 रुपए पड़ी है। 13,000 में डेफिनेटली और कोई भी केस परचेज कर सकते थे। मे बी क्या पता इनको ये वाला लुक ज्यादा पसंद हो तो उन्होंने बाय किया है, विच सीम्स वेरी नाइस। मेरे नजदीक केस बिल्कुल इन्होंने अपने लिए परफेक्ट लिया है। तो ये था पूरा यहाँ पर पीसी बिल्ड। भाई केस भी मिल गया, लेकिन ग्राफिक्स कार्ड कौन सा यूज किया है ये तो मैंने बताया ही नहीं। ग्राफिक्स कार्ड जो भाई ने यूज किया वो AMD RX 6600 8GB यूज किया है, जो कि MSI वेंटस एडिशन है। यूज ग्राफिक्स कार्ड है। जिनको प्राइस मिली है वो तकरीबन 53,500 है। यूज है ग्राफिक्स कार्ड, लेकिन साथ में बॉक्स भी मिला है। इसका मतलब किसी आदमी ने अपने पर्सनल यूज के लिए बाय किया होगा, देन उसने सेल किया होगा। माइनिंग के लिए तो आई गेस से ग्राफिक्स कार्ड बिल्कुल भी यूज नहीं हुआ। मे बी क्या पता जिस शॉप से इन्होंने बाय किया ये उसी का अपना ग्राफिक्स कार्ड हो जो वो यूज करता हो। सिचुएशन कोई भी हो सकती है, लेकिन ग्राफिक्स कार्ड इनको बिल्कुल ठीक प्राइस टैग में मिल गया। एंड इस बजट में ये GTX 1650 सुपर या 1650 की तरफ भी जा सकते थे, लेकिन इन्होंने ग्राफिक्स कार्ड बाय करके बिल्कुल अच्छा कदम उठाया है। तो इन्होंने ये ग्राफिक्स कार्ड को चूज किया है, जो कि मेरे नजदीक बिल्कुल ठीक है यार बिल्ड के हिसाब से। एंड VRAM भी आपको यहाँ पे ज्यादा देखने को मिल रही है। ग्राफिक्स कार्ड भी थोड़ा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का है, तो गेमिंग के दौरान आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। स्टिल ये यहाँ पर मल्टीटास्किंग भी कर सकते हैं। अगर बात करें यहाँ पर सिर्फ पीसी की कॉस्ट की, तो इनको ओनली पीसी तकरीबन 162K का पड़ा है। एंड अगर आपका बजट 162 है और सिर्फ पीसी
बिल्ड बाय करना है देन यू कैन कंसिडर दिस बिल्ड। अकॉर्डिंग टू मी इनको प्राइस टैग बिल्कुल ठीक मिले। इवन इन्होंने मुझे एक स्लिप दिखाई थी जो कि इन्होंने मार्केट से ली थी, मैं यहाँ पे वो शो नहीं करना चाहता। उस मार्केट में जो प्राइस यहाँ पर इनको देखने को मिल रही थी वो लिटरली जो प्राइस का पीसी यहाँ पर मिला है वो इस बिल्ड से तकरीबन 50% महंगी थी यार। मतलब खुद ही हिसाब लगा लो कि इनको जो रेट्स हैं वो बिल्कुल सही मिले मेरे अकॉर्डिंग। एंड ये था सिर्फ यहाँ पर पीसी। अब बात करते हैं यहाँ पर अदर सेटअप की। जो इन्होंने यहाँ पर मॉनिटर चूज किया है वो HP का E242 LED है जो कि इनको 17,000 का कॉस्ट किया है। अकॉर्डिंग टू मी यार ये शायद बिल्कुल न्यू है तभी इतनी ज़्यादा इसकी कॉस्ट हुई है यहाँ पर। और ओवरऑल मैं यहाँ पर इसकी पिक्चर भी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अगर कीबोर्ड की बात करें तो इन्होंने यहाँ पर HP ओमन सीक्वेंसर यूज किया है जो कि इनको कॉस्ट किया है तकरीबन 8,000 रुपीज। एंड इस कीबोर्ड के बारे में मैंने पहली दफा ही सुना है भाई। तो बेसिकली ये जो ओमन है ये एक सब ब्रांड है HP का एंड इनका ये कीबोर्ड है। ओवरऑल कीबोर्ड की क्वालिटी देखें काफी अच्छी है। RGB कीबोर्ड है ऑब्वियसली और कस्टमाइजेबल कीज मिलती है आपको यहाँ पर और फुल एल्यूमिनियम बॉडी है। तो अगर आपका 8,000 रुपीज बजट है तो आप इस कीबोर्ड की तरफ डेफिनेटली जा सकते हैं। अगर इसके अलावा आपने तकरीबन 7,000 रुपीज का कीबोर्ड बाय करना है तो जिसकी मैंने रिव्यू वीडियो बनाई थी आपको आई कार्ड पर शो हो रहा होगा, उसको क्लिक करके भी जान सकते हैं। माउस की बात करें तो इन्होंने रेजर वाइपर मिनी यूज किया है जो कि इनको कॉस्ट किया है 5,000 रुपीज का। एंड इस माउस के बारे में आपको क्या ही बताऊं, ऑलमोस्ट आप में से ज्यादा लोगों को इस माउस के बारे में पहले से ही पता होगा। अगर नहीं पता तो जाके देख लो ना यार, क्यों लंबी कर रहा हूं मैं वीडियो में। लास्ट में जो इन्होंने चीज यूज की है वो कॉसायर की तरफ से HS50 Pro हेडफोन्स है जो कि ऑब्वियसली गेमिंग के लिए इन्होंने बाय किया है। एंड ओवरऑल अगर हेडफोन देखा जाए तो काफी ज्यादा ये पॉपुलर हेडफोन्स हैं, काफी लोगों ने इसको यूज किया है। आप अगर स्टिल गूगल में जाके सर्च करेंगे तो आपको काफी पॉजिटिव रिव्यूज मिलेंगे इस हेडफोन्स को लेकर। तो आपको अगर हेडफोन भी बाय करना है साथ में तो आप डेफिनेटली इसको कंसिडर कर सकते हैं। मेरे अकॉर्डिंग अगर स्पीकर्स भी रखे होते हैं RGB तो और ही ज्यादा मजा आया था। खैर इनके पास फिलहाल कोई अभी डेस्क वगैरह तो नहीं पड़ी क्योंकि ये बेचारे हॉस्टल्स में होते हैं, महीनों बाद घर आएंगे तो अपने पीसी को एंजॉय करेंगे। इन्होंने मुझसे यही कहा था कि मैं जब फरवरी में वापसी घर आऊंगा तो मैं डेफिनेटली आपकी वीडियो को वॉच करूंगा। तो सलाल भाई आपको हम सब की तरफ से थैंक्स कि आपने अपने स्पेसिफिकेशंस हमारे साथ शेयर किए। अगर किसी को भी हेल्प चाहिए होगी इस रेंज में बिल्ड को लेकर तो ऑब्वियसली अगर वो आपकी वीडियो वॉच करता है तो उसको सवाब जरूर मिलेगा कि आपने चीजें शेयर की हैं। और भाई मेरे को भी थैंक यू करो यार, वीडियो को लाइक करो। अजीब इंसान हो यार, अभी तक वीडियो देख रहे हो लाइक नहीं की। मैं वेट करो यार, जल्दी से लाइक करो। कर लिया? नहीं करना, मुझे पता नहीं किया। जल्दी से लाइक कर लो यार और चैनल पर नहीं हो तो करो सब्सक्राइब यार। अगर सब्सक्राइब करोगे तभी तो पता लगेगा कि यहाँ मैंने कौन सी वीडियो अपलोड की, आज कौन सी चीज रिव्यू कर रहे हैं, आज कौन सी बात बता रहे हैं। तो सब्सक्राइब करो। और इसके अलावा अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, अगर आपने भी कोई पीसी बिल्ड किया है और चाहते हैं कि मैं उस पीसी बिल्ड को अपने चैनल पर कवर करूं या कोई भी आपने अगर इन्फॉर्मेशन लेनी है मेरे से या कोई इन्फॉर्मेशन देनी है मुझको तो मेरे इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। जल्दी जाओ भाई को वहां पे जाके फॉलो करो और अपना कोई भी फीडबैक दे सकते हो। और फेसबुक पेज वगैरह सब मंजन मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मसला ही सारा ये कि आप डिस्क्रिप्शन नहीं पढ़ते। इसके अलावा मैं कौन सा माउस यूज करता हूँ उसका अगर आपने रिव्यू जानना है तो राइट साइड पे जो वीडियो दिख रही है उस पर क्लिक करके जान सकते हैं। एंड मैं कौन सा माइक्रोफोन अभी यूज कर रहा हूँ उसका रिव्यू जानना है तो लेफ्ट साइड पे जो वीडियो दिख रही है उस पर क्लिक करके जान सकते हैं।